ये होंडा की तरफ से आने वाला बाइक का ब्रेक पैड क्लीनर। इसको यूज़ करता हूँ मैं अपने बाइक में ब्रेक पैड्स और डिस्क को क्लीन करने के लिए। इसको यूज़ करना बड़ा ही सिंपल है। आपको बस यहाँ रोटेटर प्लेट पे इसको स्प्रे करना है। आप चाहो तो इसको यहाँ पे ब्रेक पैड्स पे भी स्प्रे कर सकते हो। उसके बाद आपको एक कपड़ा लेके उसको पोंछना है बस। इसके बाद आपकी जो बाइक में से जो ब्रेक दबाते टाइम आवाज़ आती है ना, वो बिल्कुल आना बंद हो जाएगी। इसको आप ईज़िली कहीं भी यूज़ कर सकते हो। बस आपको ध्यान रखना है कि आप कोई पेंटेड एरिया पे वहाँ पे इसको स्प्रे ना करो।